तो दोस्तों आज हम आपको बताते हैं कि किसी भी होम थिएटर के या बीटी स्पीकर के जो वॉल्यूम बेस्ड ट्रबल है उनकी ड्यूल किस तरीके से बदले जाएं। कई बार आपको देखा होगा कि ये खर की आवाज़ करने लग जाते हैं, में ये प्रॉब्लम आने लगती है। तो आप इनको अपने घर पे ही बदल सकते हो। बाज़ार में ये मार्केट में ईज़िली अवेलेबल हो जाते हैं। इस बीटी स्पीकर के अंदर होम थिएटर जो है इसके अंदर भी यही सेम प्रॉब्लम है, ये खर की आवाज़ कर रहा है। अब हम आपको बताएंगे कि आप किस प्रकार से इसको चेंज कर सकते हैं। देखा हमने इसके स्पीकर को खोल लिया है और जो इसके वॉल्यूम बास टेबल है इनको खोल के हमने बाहर निकाल रखे हैं। अब हम आयरन की सहायता से इन्हीं ड्यूलों को दोबारा से, ये देख रहे हैं, इन्हीं ड्यूलों को नया हम चेंज कर देंगे। इस पे टेप लगाई हुई है ताकि ये जल्दी से ख़राब ना हो। टेप इसलिए लगाई जाती है। आप इस टेप को उतार लीजिए। टेप को उतारने के बाद जो आपको ये वायर के कनेक्शन दिख रहे हैं, इन वायर के कनेक्शनों को आप एज इट इज़ जिस तरीके से लगे हैं एक एक वायर उठा के आप लगाएं ताकि आपको गलती ना हो और आपकी जो ये अच्छी प्रकार से कनेक्शन हो जाए। क्या होगा कि अगर आप 6 की 6 तारें एक साथ उठा लेंगे, इसकी आयरन से छुटाएंगे, तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो आप या तो पहले 3 तार उठाएं और 3 तारें उसी तरीके से लगा दें जैसे पहले लगी हुई थी, और या फिर सबसे बेस्ट तरीका है, जो अगर आप नए हैं तो एक एक तार उठाएं और एक एक ही तार उस पर लगाएं। ये हमने क्या किया है, हमने तो उसके 6 के 6 तार उठा लिए हैं। 6 के 6 तार छुटा के हम एज इट इज़ कनेक्शन कर देंगे, पर आप एक एक तार को ही कनेक्शन करें, आपसे गलती हो सकती है। ये देखिए हम इसका टांका लगा रहे हैं। ये उस जिस तरीके से तार छुटाए थे उसी तरीके से हम लगा रहे हैं, उसी सीक्वेंस में लगेंगे। बस जो टांका जो आपका लगे वो पक्का लगे, कहीं ऐसा ना हो कि वो टांका टूट जाए। तो अच्छी प्रकार से टांका लगाएं शोल्डर को, और पेस्ट ज़रूर यूज़ करें। बगैर पेस्ट के जो है हमारा टांका अच्छी तरीके से नहीं लगता है। ये हमने 3 तार लगा लिए हैं और 3 तार और ये लगा रहे हैं। दोस्तों इसका वॉल्यूम तो ठीक था, लेकिन इसकी जो बेस ट्रबल में थी वो दिक्कत थी, इसीलिए हमने बेस और ट्रबल को खोला है। वॉल्यूम को हमने कसा रहने दिया है। ये टांका लगाने के बाद हमने टेप को लगा दिया है। ये हमारा बेस बदल चुका है। अब हम इसी प्रकार से ट्रबल को भी का वॉल्यूम भी बदल देंगे। ये 100K का ड्यूल लगा हुआ होता है बेस पर, ट्रबल पर, दोनों पर 100K का ही ड्यूल लगा हुआ होता है। अगर आप ड्यूल जितना बड़ा वैल्यू का लगाएंगे आपकी आवाज़ उतनी ज़्यादा होगी, पर कई बार ज़्यादा बड़ी वैल्यू का ड्यूल लगाने से हमारे बीटी स्पीकर की आवाज़ फटने लग जाती है। इसलिए वॉल्यूम पे 47K का ड्यूल लगाया जाता है और बेस और ट्रबल पे 100K का। तो ये टेप को हमने इस पे चिपकाया है छुटाकर। ये हमने ट्रबल के भी कनेक्शन छुटा रहे हैं। ट्रबल के कनेक्शन को छुटा के हम दोबारा से उसी प्रकार से जिस तरीके से लगे हुए थे
वैसे ही लगा देंगे। इस पर पेस्ट लगाया। पेस्ट लगाने से हमारा टाका अच्छी तरीके से पकड़ा जाता है। और ड्यूल तो जिस तरीके से आपने छुटाते टाइम रखा था टाँके, उसी प्रकार से टाँके लगाते टाइम रखें। ऐसे ना हो कि अगर आप घुमा के इसके ड्यूल को रख देंगे तो आपके टाँके उल्टे लग जाएंगे, कनेक्शन उल्टे हो जाएंगे। फिर आप अगर आवाज़ बढ़ाएंगे तो आपकी आवाज़ कम हो जाएगी। जब हमने ट्रबल के भी कनेक्शन लगा लिए हैं और हम उस पर टेप लगा देंगे इसकी। इसकी टेप को लगाकर और हम उनको कस देंगे। ये हमारे दोनों बदल चुके हैं, बेस और ट्रबल। तो दोस्तों अब हमारे ये बदल चुके हैं। अब कनेक्ट करके देखते हैं कि हमारे स्पीकर। आशा करते हैं आप सभी को हमारी जानकारी अच्छी लगी होगी, और अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमें लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि हम इसी प्रकार की जानकारी आप सभी को देते रहें।